हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है सरवर आलम और मेरे यूट्यूब चैनल ऐसे इलेक्ट्रिकल्स पे आप लोगों का वेलकम है। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये जो सीलिंग फैन है दोस्तों, तो ये स्लो चलता है। तो इसका स्पीड कैसे बढ़ाते हैं दोस्तों, तो आप लोग को इस वीडियो में जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए इसे फटाफट हम इसका स्पीड बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले इसे हम ऑन करके चेक कर लेंगे। तो स्विच को हम यहाँ पे ऑन कर रहे हैं। अब देख सकते हैं कि दोस्तों ये फैन चल रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये जो सीलिंग फैन है स्लो चल रहा है दोस्तों। इस वजह से ये प्रॉपर तरीके से हवा नहीं दे रहा है। तो इसका स्पीड दोस्तों बढ़ाना पड़ेगा, जिससे कि ये हवा भरपूर दे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे दिखा देते हैं कि हमने यहाँ पे रेगुलेटर से कनेक्शन नहीं किया है, जिससे कि रेगुलेटर से कनेक्शन करने से कम और ज़्यादा आप स्पीड को कम कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे प्लग में यहाँ पे डायरेक्ट लगाया है। तो चलिए इसकी स्पीड बढ़ाते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पुराना कैपेसिटर लिया है। अगर आप चाहें तो नया कैपेसिटर लगा लीजिए। अगर आपका फैन में 2.5 का लगा है तो 3.25 का लगा लेंगे तो आसानी से चलेगा। अगर आप एक नया और एक पुराना कैपेसिटर लगा लेते हैं तो फैन मोटर जल्दी से जल जाएगा। तो हम यहाँ पे पुराना कैपेसिटर लगाएंगे दोस्तों, और आप लोग को यहाँ पे फैन की स्पीड बढ़ा के दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये जो कैपेसिटर है बहुत ही पुराना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये 9/2015 का है। तकरीबन 4 साल इस कैपेसिटर को हो चुका है। तो फ्रेंड्स, हम केवल आप लोग को बताते हैं कि फ़ैन का स्पीड कैसे बढ़ाएं। तो फ्रेंड्स, चलिए इसका हम कनेक्शन कैसे करते हैं आप लोग को बताते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं एक पहले से ऑलरेडी लगा हुआ है। और ये दोस्तों आपका कैपेसिटर, ये जो इस फैन में लगा है, ये पुराना कैपेसिटर है, यानी ज़्यादा दिन हो गया है, तकरीबन साल भर हो गया है। तो आप अगर 2 कैपेसिटर लगाते हैं तो दोनों पुराना लगाइए दोस्तों। अगर नया और एक पुराना लगा देते हैं तो फैन मोटर जल्दी से जल जाएगा। अगर आपको नया लगाना है तो आप एक ही लगाइए, जो नया खरीद के लाएंगे वही भर लगाइएगा। तो फ्रेंड्स, इसका कनेक्शन करना एकदम सिंपल है, इजी है, आप आसानी से कर सकते हैं दोस्तों। तो जो कैपेसिटर का यहाँ पे देख सकते हैं 2 वायर, यानी येलो कलर का दोनों वायर का यहाँ पे ये जो टर्मिनल है इसमें कसा हुआ है। तो दोनों टर्मिनल का स्क्रू आप ओपन कर लीजिए। इस तरह से वायर आप बाहर निकाल लीजिए, दोनों वायर, ठीक है दोस्तों। बाद आपको पुराना कैपेसिटर ले लेना है और ये कैपेसिटर को यहाँ पे कनेक्ट कर देना है दोस्तों। दोनों वायर में एक एक वायर को आपको कनेक्ट कर देना है दोस्तों। पुराना कैपेसिटर लगाने से पहले आप उसकी चेकिंग कर लीजिएगा कि ये काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है। अगर ये काम नहीं करेगा तो फायदा नहीं होगा आपको लगाने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो पहले आप उसकी चेकिंग कर लीजिएगा। सॉकेट में दोनों पॉइंटों को डाल के आप कुछ समय छोड़ने के बाद उस पॉइंटों को आपस में टच करेंगे तो स्पार्क करता है। स्पार्क जब अच्छी तरीके से करेगा तो ये कैपेसिटर आपका सही है। दोनों वायरों को ज्वाइन करने के बाद जिस तरह से कनेक्शन पहले हुआ था उसी तरह से आपको कनेक्शन कर लेना है। सिंपल सा तरीका है दोस्तों। आप उसी तरह से आप कनेक्शन कर दिए और कर दीजिए, स्क्रू को फुल टाइट कर दीजिए। तो एक वायर हमने यहाँ पे बीच वाले टर्मिनल पे कनेक्ट किए हैं और ये जो दूसरी वायर है कैपेसिटर का, आप नीचे वाले यानी निचले वाले टर्मिनल पे आप कनेक्ट कर दीजिए। तो दोस्तों, कनेक्शन हमने प्रॉपर तरीके से कर लिया है। उसके बाद आपको चालू करके यहाँ पे दिखाते हैं कि फैन का स्पीड बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है दोस्तों। तो फ्रेंड्स, फैन को हमने यहाँ पे ऑन कर दिया दोस्तों, और आप देख सकते हैं कि ये जो फैन है स्पीड आपका बढ़ गया है और ये अच्छी तरीके से हवा देगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।